हेलो व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी वूपिंग कफ, जिसे परटूसिस भी कहते हैं। काज इसमें कौन सी आ जाती है? इट इज़ यूज्ड बाय बोर्डेटेला परटूसिस, यानी काज कौन करता है? बोर्डेटेला परटूसिस, ये जो बैक्टीरिया ये इसको काज करता है। क्लिनिकल फीचर कौन से आ जाते हैं? 3 स्टेजेस इसके होते हैं। कटारल स्टेज जो पहला आ जाता है, इन दिस स्टेज चाइल्ड इज सफरिंग फ्रॉम कोल्ड, कफ, आई इच, स्नीजिंग, यानी ठंड लगती है, खांसी, आई में इचिंग होती है, स्नीजिंग और एटसेट्रा। दिस स्टेज रिमेन फॉर फ्यू डेज और 1 वीक, यानी कहते हैं कि ये वाला स्टेज कुछ दिन या फिर एक हफ्ते तक रहता है। फिर उसके बाद पेरोक्सिमल स्टेज आ जाता है। इन दिस स्टेज चाइल्ड हैव वेरी सीवियर अटैक ऑफ कफ, यानी कफ बहुत ज़्यादा हो जाती है। ही हैज़ मैनी कफ इन वन टाइम, यानी एक वक्त में बहुत ज़्यादा कफ उसको होती है। विच इज़ फॉलोड बाय स्पेसिफिक वॉइस और वोमिटिंग, यानी उसके साथ उसकी वॉइस जो एक स्पेसिफिक होती है खांसी की वो होती है और वोमिटिंग भी होती है। कन्वलेसेंस रिकवरी स्टेज आ जाता है। सिम्टम्स ऑफ चाइल्ड इम्प्रूव। उसके बाद कॉम्प्लिकेशन में कौन कौन से आ सकते हैं, यानी इसके आगे क्या क्या काज हो सकता है? इसमें निमोनिया आ सकता है, इंट्राक्रेनियल ब्लीडिंग हो सकती है, इंट्रा ऑकुलर ब्लीडिंग हो सकती है। डायग्नोसिस इज यूजली डन ऑन क्लिनिकल फीचर्स, यानी डायग्नोसिस जो इसके बाकी सिम्टम्स होंगे उनके बेसिस पर किया जाएगा। ट्रीटमेंट में इसका कौन कौन से आ जाते हैं? गुड न्यूट्रिशन, कफ सप्रेसेंट जैसे कफ को रोकने वाले जैसे सेंकोस, कोसोम, एंटीबायोटिक्स जैसे मैक्रोलेट्स ग्रुप, एजिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन यूज़ किए जाएंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा।